हाय गाइस, मेरा नाम है श्रेया। तो आज हम काढ़ा बनाएंगे और यह काढ़ा हमें ड्राई कफनेस से रिलीफ देता है। तो यह हमें 3 बार दिन पे पीना पड़ता है बेसिकली। तो आप यह चाय के साथ भी पी सकते हैं या नॉर्मल में चाहिए। तो चलो ज़्यादा बात ना करके हम आगे की तरह चलते हैं, प्रोसीड्यूर देख लेते हैं कैसे बनाना है। अच्छा सॉरी, मेरे पास काढ़ा बनाने की बेरी इसलिए मैं ना नहीं दिया। ये काढ़ा बनाने इधर बेसिल लीव्स है, क्लोव्स है, ब्लैक पेपर है, मिर्च काला मिर्च, आपका बे लीफ है, अदरक है, कार्डेमम है और आपको टर्मरिक लेना है, मीन्स हल्दी लेना है। टर्मरिक लेना पानी लगेगा हमें। टर्मरिक नहीं था। तो इसलिए हम ये सब पीस लेंगे। मीन्स इधर अदरक ले लिया हमने, कार्डेमम ले लिया, क्लोव्स ले लिया, ब्लैक पेपर ले लिया और इसे हम पीस लेंगे। ओके, इसे हम आप पीस लेंगे। बर्तन बैठा लेंगे। इसपे तुलसी पत्ता दे देंगे हम। तुलसी पत्ता और इधर जो हम पीसे थे तो वो दे देंगे। टाइप ऑफ ये ना बॉयल हो रहे हैं, देख। ओके, तो ये हाई फ्लेम पे दे दिए। बॉयल होने के बाद हम ये जो हम पीसे थे ना ये दे देंगे। कर देते हैं। तो इधर हम थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। बॉयल हो रहा है। नेक्स्ट वीडियो में मैं ना ये सब जो चीज़ें मैंने
दे सकते हैं एज यू विश। आकर सर्व कर लेंगे। चलो तो मैं सर्व कर लेती हूँ, उसके बाद आ जाते हैं इधर फिर से। मैं आप स्क्रीन मैं इस पे चाय पत्ती ऐड नहीं किया हूँ। ओके, ओके, इट इज़ रेडी टू बी सर्व्ड। तो देखो कुछ ऐसा टाइप का दिख रहा है, तो इस पर मैं मधु ऐड कर लूँगी, डाबर का। चलो ऐड कर लेते हैं। तो हमारा ये काढ़ा कंप्लीट हो गया प्रोसेस। प्लीज़ आप ज़रूर ट्राई कीजिए, और अगर अच्छा लगा या हेल्पफुल लगा तो ज़रूर लाइक ठोक देना और एक सब्सक्राइब भी कर देना। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो के लिए ऑलवेज बेल आइकन क्लिक कर देना। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। सॉरी, क्योंकि मेरे पास ना टर्मरिक और बी लीफ नहीं था, इसलिए मैंने नहीं दिया, तो सॉरी फॉर दैट। तो आप यूज़ कर लेना अगर आपके पास है। तो ऐसे ही कुछ टिप्स और वीडियोस के लिए ज़रूर एक लाइक कर देना, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक सब्सक्राइब भी कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। बाय। नेक्स्ट वीडियो के लिए रेडी रहना। ओके, पास ना टर्मरिक और बी लीफ नहीं था, इसलिए मैंने नहीं दिया, तो सॉरी फॉर दैट। तो आप यूज़ कर लेना अगर आपके पास है। तो ऐसे ही कुछ टिप्स और वीडियोस के लिए ज़रूर एक लाइक कर देना, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक सब्सक्राइब भी कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। बाय। नेक्स्ट वीडियो के लिए रेडी रहना। ओके।